हे गाइस वेलकम टू यूट्यूब चैनल एंड गाइस आज मैं करने जा रहा हूँ एक पीसी बिल्ड मतलब सिखाने जा रहा हूँ आपको पीसी बिल्ड कैसे करते हैं। पीसी को आप कैसे असेंबल कर सकते हैं, मतलब वो असेंबल नहीं, जस्ट कैसे आप प्रोसेसर लगा सकते हैं, रैम लगा सकते हैं, ये सब कैसे कर सकते हैं। तो मैं पूरा वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो, बाकी का बात लास्ट में करते हैं। तो गाइस मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ A61 का जो MSI का मदरबोर्ड है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये ओवरक्लॉकेबल मतलब ओवरक्लॉक कर सकते हैं इस मदरबोर्ड पर। तो ये मैं मदरबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको 2 रैम स्लॉट और यहाँ पर आपको मतलब 6 USB पोर्ट मिल जाता है, PCS2 प्रो पोर्ट्स मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको VGA। तो गाइस मैं यहाँ पर Pentium G2 पोर्ट नहीं यूज़ कर रहा हूँ प्रोसेसर, ठीक है ना। ये 3rd जनरेशन का प्रोसेसर है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, 3 बेस्ट है प्रोसेसर। और ये प्रोसेसर में हमको जी मोबाइल मतलब फंक्शन बड़ी में खेला जा सकता है, वो हम बिना ग्राफिक्स कार्ड के भी प्ले कर सकते हैं। कुछ 30 या 35 FPS हमको मिल जाता है इस पर। बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है भाई। इसको हम फोकस करें थोड़ा सा देख लेते हैं, फोकस नहीं हो रहा था कैमरा मेरा, जैसे 2030 है, 2030 बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। इसके बाद हम जो रैम सेलेक्ट मतलब कर रहे हैं ना, पूरा धांसू रैम है भाई। तो अब रैम सेलेक्ट कर रहे हैं कॉर्सियर Pentium सीरीज़ का रैम जो है 1600 मेगा बेस्ट, और इस DDR3 का 4 GB रैम है भाइयों। और गाइस यहाँ पर मैं इसके बाद आपको डायरेक्टली सब कुछ फिट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं देख सकते हैं प्रोसेसर स्लॉट है, रैम स्लॉट है, सिर्फ ग्राफिक्स कार्ड लगा के नहीं दिखाऊंगा, बाकी मेरे पास सब कुछ है वो आपको दिखा दूंगा। ये रैम स्लॉट है गाइस। तो रैम स्लॉट पे आपको सिर्फ रैम का लैच खोलना होता है और रैम लगाना पड़ता है, ठीक है ना। तो कैसे वो करते हैं मैं पूरा आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। वीडियो बहुत ही लंबा होने वाला है भाई, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, नहीं तो आप मतलब समझ ही नहीं पाएंगे कि कैसे करते हैं ये सब। तो ये है प्रोसेसर सॉकेट। अगर इसका पिन एक भी डैमेज हो जाएगा ना तो मदरबोर्ड एकदम बेकार हो जाएगा भाई। आप उसको मतलब फेंक दो भाई, ठीक है ना। इसीलिए पिन मत डैमेज करना भाई, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, सिर्फ आपको उसका लैच खोलना पड़ेगा। खोल लेता हूँ उसका लैच, थोड़ा सा प्रेशर देके उसका साइड में लेके उसको उठा देना पड़ेगा और आप देख सकते हैं प्रोसेसर सॉकेट खुल गया है। तो आप देख सकते हैं जो मतलब प्रोसेसर का जो एक एरो है गोल्डन कलर का, मैं आपको दिखा देता हूँ, और यहाँ पर एक वाइट कलर का एरो है, उसके साथ उसको मैच करके बिठाना पड़ता है। तो मैं आपको पूरा क्लियर मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ पर गोल्डन है, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं प्रोसेसर पर गोल्डन है और वहाँ पर देख सकते हैं वाइट है। उस दोनों को मैच करना पड़ेगा। तो इन दोनों को मैच करके उसको बिठा दीजिए आप वहाँ पर और वो फिट हो जाएगा आराम से, कोई हड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल उस पर बिठा दीजिए और वो फिट हो जाएगा उसके बाद उसका लैच फिट कर दीजिए बस। थोड़ा सा मैंने हल्का फिट करके देख लिया कि वो फिट हुआ है या नहीं हुआ है। फिर ज़्यादा प्रेशर मेजर मत दीजिए क्योंकि उसका पिन है वो बैंड हो सकता है। उसके बाद उसको लगा दीजिए ध्यान से और उसको नीचे थोड़ा सा प्रेशर लगेगा, मतलब जोर लगेगी, मतलब क्या बोलूँ, हल्क जैसा जोर नहीं लगेगा, नॉर्मल इंसान की तरह जोर लगेगा। थोड़ा सा हल्का जोर लगा के उसको बिठा दीजिए। उसके बाद हम रैम कैसे सिलेक्ट करते हैं मतलब लगाते हैं वो हम देख लेंगे। तो 2 साइड का 2 लैच आप खोल लीजिए रैम का, ठीक है ना। उसके बाद डायरेक्टली आप मतलब रैम का देख लीजिए कौन सा साइड बड़ा है कौन सा साइड छोटा है, उसको देख के आप समझ जाएंगे कि कहाँ पे बैठेगा रैम। देख सकते हैं ये साइड छोटा है थोड़ा सा और ये साइड बड़ा है, मतलब इसका जो लेफ़्ट साइड है वो बड़ा है और राइट साइड है वो छोटा है, ठीक है ना। तो इसको हम डायरेक्टली फिट कर लेते हैं, ठीक है ना। अगर आप इसको लगा के सिर्फ 2 साइड से आपको प्रेशर देना पड़ेगा, देखेंगे और लॉक इसका बंद होगा। देखिए मैंने प्रेशर दिया, ये बंद हो गया, ठीक है। और इस साइड का भी देख रहे हैं ये उठ नहीं रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा हल्का प्रेशर देकर पुश कर दिया और लग गया पूरा। तो देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा टच करके देख लिया कि रैम लगा है या नहीं लगा है। इसके बाद इसके ऊपर आपको फ़ैन इंस्टॉल करना पड़ेगा, वो एक सख्त बात है भाई, मतलब फ़ैन इंस्टॉल करना। अरे हम तो भूल ही गए थे थर्मल पेस्ट इंस्टॉल करना। तो थर्मल पेस्ट आपको लगा लीजिए, उसके बाद थर्मल पेस्ट लगेगा इस पर। तो मैं एक मतलब चीप थर्मल पेस्ट यूज़ कर रहा हूँ, 10 रुपये में बिल्कुल मिल जाता है, 10 या 12 में मिल जाएगा ये आपको, ठीक है ना। और ये बहुत ही अच्छा है भाई, अभी मतलब अभी मेरे इस काम के लिए अच्छा है। और फ़ैन लगा लेते हैं हम इसके बाद, ठीक है ना। फ़ैन अगर ठीक से नहीं लगेगा फ़ैन तो आपका भाई नहीं चलेगा, ओवरहीट होगा, ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा कंप्यूटर।
तो फ़ैन लगा लेते हैं भाई। तो देख सकते हैं फ़ैन का जो मतलब जो वायर जाएगा मदरबोर्ड पे वो वहाँ पर है मेरा 4 पिन कनेक्टर के पास ही। वहाँ पर हम इसको डालेंगे, उसके बाद डायरेक्टली इसको ऑन करेंगे, ठीक है ना। तो अब आपको होल्स को मैच करके बिठाना पड़ेगा फैन को। उसके बाद जिस साइड पे उसको घुमाने के लिए बोला जाएगा उस साइड पे घुमा के आपको ऊपर की तरफ थोड़ा सा खींच लेना पड़ेगा, तो उसका लॉक पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको जो होल है वहाँ पर आपको थोड़ा सा प्रेशर लगा के पुश करना पड़ेगा, हल्का थोड़ा सा प्रेशर लगा के पुश कर लेना पड़ेगा, तो आपका फ़ैन एकदम बैठ जाएगा। उसके बाद सीधे साइड में आ रहा है, उसके दूसरे साइड उसको आप घुमा लीजिए तो आपका फ़ैन पूरी तरह से लग जाएगा। मैंने सिर्फ फ़ैन को पकड़ा और बोर्ड को हिला के दिखा दिया आपको कि पूरा एकदम टाइट फ़ैन लगा है। अगर किसी साइड से भी मतलब हल्का कम लगेगा ना तो बस आपका ओवरहीट होगा और फैन बंद, ठीक है ना, मतलब सॉरी बोर्ड ठप से बंद हो जाएगा, ठीक है। फैन ठप से बंद नहीं, फैन तो बंद ही हो जाएगा भाई, बोर्ड बंद हो जाएगा। तो उसके बाद मैंने रैम खोल लिया था क्योंकि मुझे फैन लगाना था। तो गाइस आप मतलब कैबिनेट से लगाने से पहले एक बार आप SMPS से बाहर इसको चेक कर ले कि ये ऑन हो रहा है नहीं हो रहा है। डिस्प्ले अब बाद में देख लीजिएगा, डिस्प्ले अगर ऑन नहीं आएगा तो आपका मतलब रैम ठीक से लगा नहीं है, बस ये आप समझ जाना, ठीक है ना। तो आप बाहर एक बार ट्राई कर लीजिए इसको, नहीं तो आपको पूरा प्रॉब्लम आएगा। मतलब आप कैबिनेट में पूरा लगा दिया नहीं चालू हुआ तो बस 4 पिन कनेक्ट मतलब 24 पिन कनेक्टर को आप 24 पिन में लगा दीजिए। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 24 पिन को पकड़ा है और 24 पिन कनेक्टर पे लगा रहा हूँ अभी। उसके बाद 4 पिन को आपको लगाना पड़ेगा और आप पूरा लॉक देख लीजिए पूरा ठीक से लगा है क्या या नहीं है, ठीक है ना, फैन का। उसके बाद आप डायरेक्ट 4 पिन को पकड़िए, 24 पिन को पकड़िए और 24 पिन को डायरेक्टली लगा दीजिए अपने मदरबोर्ड पर। उसके बाद 4 पिन को ले लीजिए। 4 पिन को लेने के बाद आप ढूंढिए आपको कहाँ पर मदरबोर्ड पर 4 पिन है। तो मेरा 4 पिन ये रहा, तो इसको मैं डायरेक्टली जाके मेरा 4 पिन को लगा दूंगा इसके अंदर। और यहाँ पर सिर्फ मैं फूड है बस शॉर्ट करके, मतलब जो इसका स्विच है मतलब स्विच का दो जब मतलब लंबे लंबे जो रहते हैं ना उसको हम शॉर्ट करेंगे और ये ऑन हो जाएगा। ये सब जो पोर्ट्स है ये सब मतलब हार्ड डिस्क और CD ड्राइव के लिए है, ये सब मतलब मदरबोर्ड पे नहीं लगता भाई। तो आप देख सकते हैं इसका मतलब जो जहाँ पर मैं फ्रंट पैनल है जिसको फ्रंट पैनल बोलते हैं वो फ्रंट पैनल यहाँ रहा। और इसका जो मतलब जिससे ये ऑन होगा मतलब जो इसका स्विच का वायर जहाँ पर जाता है उसको आपको ढूंढना पड़ेगा। उसके बाद डायरेक्टली आप शॉर्ट कीजिए और फैन चालू हो जाएगा। अगर आपका फ़ैन ठीक से चालू हो गया और ये कुछ देर चल रहा है तो आप समझ जाना कि आपने प्रोसेसर ठीक से फिट किया है। उसके बाद आपको मतलब जो फ़ैन है वो भी आपसे ठीक से फिट किया है। मैंने अभी स्विच ऑफ कर दिया था आपको फिर से एक अच्छा व्यू दिखाने के लिए, फिर से देख लीजिए आप। मैंने टच किया और पूरा चालू हो गया। अब मैं बंद नहीं करूँगा इसको और ये चलता रहेगा भाई। ये ओवरहीट नहीं हो रहा, ओवरहीट हो जाएगा तो मतलब अगर फ़ैन ठीक से नहीं लगेगा तो डायरेक्टली ठप से बंद हो जाएगा और ये चलेगा। तो गाइस ठीक है, आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम दिखाएंगे कैबिनेट में कैसे फिट करते हैं, बाकी सब दिखाएंगे। तो वीडियो को प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी के लिए गाइस जय हिंद, वंदे मातरम और गुड बाय।